आर्मी का बच्चा ट्रेन से अपने गांव लौट रहा था, लेकिन कुछ आतंकवादी ट्रेन के ब्रज को बॉम्ब से उड़ा देते हैं। कंट्रोल रूम जल्दी से ट्रेन के ड्राइवर को इन्फॉर्म करती है, लेकिन ट्रेन का इमरजेंसी ब्रेक फेल हो जाता है। सभी यात्री डर के मारे इधर उधर भागने लगते हैं। तभी आर्मी का बच्चा अपनी सीट से उठकर जाता है और ट्रेन की छत पर चढ़कर दौड़ते हुए ब्रेकिंग सिस्टम तक पहुंचता है और बच्चा ट्रेन के मैनुअल ब्रेक सिस्टम को एक्टिव कर देता है। अब धीरे धीरे ट्रेन रुकने लगती है और ब्रज के करीब आकर रुक जाती है। आर्मी का बच्चा सभी लोगों की जान बचा लेता है, लेकिन किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।